पार्टी तो बहुत सारे उम्मीदवार जो नाराज होकर वक् वक् पार्टियां जा रहे थे, सो उन्होंने किस तरह देखते हो? देखो जी, जो एम एल ए से पार्टी का असूल है भी जिथे एम एल ए ने 5 साल कटे है उतों ही वह दोबारा टिकट लड़ेगा, हल्का नहीं बदलिया जाना। जिस तरह अकाली पार्टी के पिछले इतने एम एल ए रहे थे उन्होंने अपना हल्का बदलिया, मुड़ के फिर दोबारा इतने आ गए ताकि लोग भुल जाए 5 साल तक, पर जिन्होंने जख्म हरे होंगे वह कदम नहीं भुलते। ठीक है, इस करके साड़ी पार्टी ने भी उन्होंने दोनों एम एल ए कहा कि तुम अपने हल्के तो टिकट ले लो, उन्होंने लग्या कि ना कि असं काम नहीं किए चले गए। पुरानी कहावत है पंजाबी खाण पीण बांदरी तो डांगा खाण रिछ, रिछ बना के इन्होंने कैप्टन साहब न साइड पर करता भी हुण लोगों दी डांगा उधर पई जाण, भी इन्हें नहीं कब कर दिता। जिहड़े मिनिस्टर चन्नी साहब तो टैक्निकल मिनिस्टर से आपदे डिपार्टमेंट वाले पक्के कर देंगे, जिहड़े जिहड़े मिनिस्टर ने कम नहीं किया वह भी तो बराबर के जिम्मेवार है, जिहड़े उन्होंने एम एल ए से वह भी तो बराबर के जिम्मेवार। चोन प्रचार जरूर शुरू करता क्योंकि जिहड़े बिलों ते बहस होनी चाहिए सी उन्हां दा समां उन्होंने आपदी कारगजारियां फालतू दसनियां शुरू करती। चन्नी साहब कहिंदे दिवाली वाले दिन देखे पटाके किवें पटाके बजे, मजा आ गया। मैनूं दसो लोगों ने खाते तो पेंशन नहीं आई, खरीदिया उन्होंने की? शहर के वे वे होर्डिंग लग गए ने, पहला होर्डिंग लगे होंगे कैप्टन एक होंगे वा, हुण होर्डिंग लग गए ने घर घर चलती गल चन्नी घर का मसले हल लगता कि मसले हल हो रहे हैं। देखो जी, जो तुम पूछा मैंने कैप्टन तो एक ही होंगे है, मैं क्या 2 मिनट रुक जाओ, 10-12 कैप्टन हो निकले होने वो निकले आए। ठीक है, हूँ तो एको गल कहने भी घर घर चलता एको गल चन्नी करता मसले हल, मैं एक गल कहूँगी घर घर चलती एको गल चन्नी करता मसले गुल। ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਈ ਦੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਅੱਜ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਆਪਣੇ 10 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵਾ। ਸੋ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਮਾਨਕੇ ਦਾ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਸ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਵਾ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਡਮ, ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵਾ, ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਭਰੋਸਾ ਜਿਤਾਇਆ ਵਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਅੱਜ 10 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਦੁਬਾਰਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੇਹਰ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ, ਜਿਸ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਹੱਥ ਵਟਿਆਈਆਂ ਜਿਸ ਭਾਵੇਂ ਤਿਸ 'ਤੇ, ਜਿਸ ਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਦਾ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਦਾ, ਹਰਪਾਲ ਚੀਮਾ ਜੀ ਦਾ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਅਤੇ ਵੋਟਰ ਸਾਥੀਆਂ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਾਇਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਸ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰੇ ਉੱਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਣ ਵੱਲ ਵਧਾਂਗੇ। ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਜਿਤਾਇਆ ਵਾ। ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਸੀ ਸਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਇਹ ਅਸੂਲ ਆ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਨੇ 5 ਸਾਲ ਕੱਢੇ ਆ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਟਿਕਟ ਲੜੇਗਾ, ਹਲਕਾ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ ਜਾਣਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਾਲੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਥੇ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਹਲਕਾ ਬਦਲਿਆ, ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਭੁੱਲ ਜਾਣ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ, ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਹਰੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਟਿਕਟ ਲੈ ਲਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਗਏ ਆ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾ। ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਛੱਡ ਦਈਏ? ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਦੱਸਣਗੇ, ਪਰ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੀਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਆ ਤਾਂ ਰਿਪੋਰਟ ਕਾਰਡ ਲੈ ਕੇ ਆਪਦੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਜਾਂਦੇ। ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆ 2022 ਦੇ ਚੁਣਾਵ ਲੜੂੰਗੇ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਮੁੱਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੀ ਗਰੰਟੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਦੂਸਰੀ ਗਰੰਟੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੁੱਦੇ ਤਾਂ ਅਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਨਾ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ, ਨਾ ਨਸ਼ੇ ਦਾ, ਨਾ ਮਾਫੀਏ ਦਾ, ਨਾ ਕੁਛ। ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਈ ਬਈ ਅਸੀਂ ਹੁਣ, ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੀ ਕਹਾਵਤ ਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਬਾਂਦਰੀ ਅਤੇ ਡਾਂਗਾ ਖਾਣ ਨੂੰ ਰਿਛ, ਰਿਛ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਕਰਤਾ ਬਈ ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਡਾਂਗਾ ਉੱਧਰ ਪਈ ਜਾਣ, ਵੀ ਇਹਨੇ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਹੜੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਟੈਕਨੀਕਲ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀ ਆਪਦੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੱਕੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਨਿਸਟਰਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ। ਮੁੱਦੇ ਤਾਂ ਅਜੇ ਜਿਉਂਦੇ ਤਿਉਂ ਆ, ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਸ਼ਾਮ ਲੜਦੀ, ਅਤੇ ਕੀ ਗੱਲ ਉਹਨੇ ਗਨਾਹ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਉਹ ਬੈਠੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਉਹ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਆ? ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਣੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਐਡਜਸਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਪਾ ਕੇ ਦਿਓ, ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ 'ਤੇ ਆਪਦੀਆਂ ਟਾਰਾਂ ਨਾ ਮਾਰੋ।
जी मुद्दे कड़े लेके जाओगे तुसी हुण दुबारा पंजाब दे विच 2022 दे चुनाव लेके? देखो जी, नेता जी ने व्यापारियों नाल मीटिंग की, व्यापारियों नूं कहा भी तुहाडा बिजनेस मैं सौखा करूँगा, तुसी नौकरियां देनियां। इहदा मतलब नौकरियां, जे उह हस्पताल खोलणगे उत्थे असीं डॉक्टर ते पैरामेडिकल स्टाफ भर्ती करांगे। जिहड़े तुसी मुद्दिआं दी गल करदे हो, पंजाब नूं घोणंग उखा रहा माफिया, माफिया खत्म करांगे, 0% करप्शन लैके आवांगे। दूजी गल बेरोजगारी खत्म करांगे, तीसरी गल नशा मुक्त पंजाब बनावांगे, चौथी गल असीं बेअदबी दा मुद्दा नहीं गुनाह वा जिहदा हल होना चाहिए सी, लोगों की दुख की राख है, जिहड़ा जिहड़ा जिम्मेवार है उहनूं सब नूं विच घड़ीसांगे जी। 2017 दे विच देखिया गया सी कि सीएम चेहरा नहीं सीगा आम आदमी पार्टी को, जिहदी वड्डी मार जिहड़ी आम आदमी पार्टी झेलनी पई है, सो इस वार लगदा कि सीएम चेहरा लै के जिहड़ी पंजाब च नवी राजनीति खेडी जाएगी? देखो जी, जे 2017 दे विच सीएम चेहरा ना होण करके असीं खमियाजा भुगते आ ते साढ़े तो वड्डा दर्द भी कोई समझदा नहीं। असीं उह गलती दुबारा नहीं करांगे, असीं सीएम चेहरे दे नाल इलैक्शन लड़ांगे। इस वार सीएम चेहरा किहड़ा होवेगा पंजाब दे लई? सीएम चेहरा साडे नैशनल कन्वीनर ते पार्टी प्रधान भगवंत मान जी दसणगे। इह हरपाल चीमा तिन्नां दी कस्टडी है। समां थोड़ा वक्त कदों तक ऐलान कीता जाएगा? मैं कुछ चोण जाबते तों पहलां जरूर दस देंगे। तो आ जाएगा चोण जाबते तों पहलां 100% सीएम आएगा। सो पंजाब दा सीएम होएगा? पंजाब दा सीएम होएगा, साडे नेता जी पहलां ही कह चुके। अच्छा, विधानसभा सैशन होया जिहड़ा कल, स्पैशल सैशन बुलाया गया सीगा, उस सैशन तुसीं किस तरह देखदे हो कल जो विधानसभा दे अंदर होया? कल जिहड़ा विधानसभा दा सैशन बुलाया गया, मैनूं इह लगदा चन्नी साहब मानसून सैशन लई तैयार नहीं सी, पर उन्होंने कल आपदी पार्टी की चोण प्रचार जरूर शुरू करता, क्योंकि जिहड़े बिल्लां ते बहस होनी चाहीदी सी उन्हां दा समां उन्होंने आपदियां कारगुजारियां फालतू दसणियां शुरू करतियां। चन्नी साहब कहिंदे दिवाली वाले दिन देखिया पटाके, किवें पटाके बजे, मज़ा आ गया। मैनूं इह दसो, लोकां ने खाते तां पेंशन नहीं आई, खरीदिया उन्होंने की? दूजी गल, थोड़ी जी किलोमीटर की दूरी से वह कुड़ी टैंकी से पीटीआई यूनियन चढ़ी बैठी है, तार लो उन्हों की, वह थोड़ी धी नहीं? तीजी गल, जिहड़े साडे अध्यापक 8-9 बारी कुट कुट के तुसी लहू लुहान करते, वह थोड़े धियां पुत नहीं? किने दिवाली मनाई? चन्नी साहब ते चन्नी साहब के मंत्रियों ने, होर किने मनाई? लोग तो उन्ने ही दुखी है। अज की तरीक दे विच चन्नी साहब ने एको ही गल, पहली बार होया पंजाब के इतिहास 17 दे विच लोगों ने मुख्यमंत्री बनाता। मुख्यमंत्री बनते सार इंटरनल काटो कले शुरू हो गया, मैं मुख्यमंत्री बनना। वो मुख्यमंत्री तो तुसी पहले ही हो, हुण तो कम तुसी कम करके दिखाओ। थोड़ी जो सरकार देखेगी, अज कांग्रेस के विच जिहड़ा काटो कलेश मुख्यमंत्री का चल रहा, मैनू लगता लोग सारा कुछ देख रहे हैं जी। शहर के वड्डे वड्डे होर्डिंग लग गए ने, पहला होर्डिंग लगे होंगे सी कैप्टन एक हुंदा वा, हुण होर्डिंग लग गए ने घर घर चलदी गल चंडीगढ़ का मसले हल, लगता कि मसले हल हो रहे हैं? देखो जी, जो तुम पूछा मैं कैप्टन तो एक ही हों, मैं दो मिनट रुक जाओ, 10-12 कैप्टन हो निकले होने, वो निकले आए ठीक है। हुण तो एको गल, कहने भी घर घर चलता एको गल, चन्नी करदा मसले हल। मैं एक गल कहूँगी, घर घर चलती एको गल, चन्नी करदा मसले गुल। गुल किदा करदा, खत्म किदा करदा, वो सारिया चीज़ों पर काटे मारी जाता। तुम कह दो भी मैनू जी यूनिवर्सिटी चाहिए है, उन्हें कहना दिती ना कोई फंड ना कोई ग्रांट। कल मैं पूछ रही सी, मेरी एक वीडियो भी आ रही है जिहड़ी इन्होंने अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ी भी है, जिहड़े इन्होंने MLA नूं काम ही कोई नहीं, दूजिया पार्टियां भी कह रही। मैं कह जी ITI चन्नी साहब, मैं क्या इको इको वादा इको गल, कहना भैन मैं तेरा काम कर दूंगा। उन्होंने हुण जदों मुख्यमंत्री मैनूं दूरों सत श्री अकाल बुला रहा, तो मेरा फर्ज बनता मैं उन्होंने अदब ने नाल। सोशल मीडिया ते वीडियो चल रही है कि नौकरी की मांग कर रही है अपने परिवार के विच। मेरी गल सुनो, मेरे परिवार को इन्हां दीआं नौकरियां की लोड़ नहीं, क्योंकि पढ़े लिखे लोगों अपनी लियाकत नाल रोटी खानी आउंदी हुंदी है। तो इन्हां दी सोशल मीडिया दा, अकाली दल का सोशल मीडिया प्रचार कर रहे, उन्होंने आदत है भी अपने घर के ही सारा कुछ रखी जाना, इन्हां वंडे शीरनियां मुड़ मुड़ अपड़ियां। मेरे परिवार को जिहड़ी मेरी बेटी की गल करते, माइनर नौकरियां नहीं मिलदियां, पर यह वक्री गल है कि मेरे बच्चों का बारे पता, इन्हों कुछ पता नहीं। दूजी गल, यह गल कर दी है जी, मैं गल कर रही हूँ इन्हों, मैं कह रही थी ITI दो, चलो ठीक है, मैं मंग रही थी ITI बेटियां लई मंग रही थी, जे उतों लखां बच्चियां मेरियां हल्के दियां पढ़ के अगे निकलनियां भी तो मेरिया ही धीआं। मेरा जगराउण दी मैं घट्टो घट 50-60 मसले कुड़ियां ने घरां दे नबेड़े आ। मैं हर घर दी हर सस नूं इह कहनी हुंदी सी भी मेरी धी आ, जे मैं MLA तो मैं आ, मेरी धी आ, मेरा फर्ज बनता। तो मैं अज ITI मंगी, आपदे लोकां लई मंगी, मंगदी रहांगी। ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਖੜਾ ਆਇਆ ਵਾ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਰਜ਼ਾ ਵਧੇਗਾ ਜਾਂ ਕਰਜ਼ਾ ਉਤਰੇਗਾ? ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪੇ ਹੀ ਪਰੇ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਉਹ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹਲਕ 'ਚ ਡੰਡਾ ਦੇ ਕੇ
पर लोगों नू ऐसी जिंदगी देके जाएंगे बद तो बदतर कर देंगे। कल एक किन्ने लख करोड़ का कर्जा नवा चढ़ाता 3.25 लाख करोड़ तो हम 4 लाख हो जूगा जो नवा कर्जा आ रहा वो हिसाब न इन्होंने किहड़े प्रोजेक्ट नवे लाते आपदे ऐशो आराम नहीं मुके ये साढ़े तो गल करते सानू नहीं इन्हों का कुछ चाहिए। पर जी गल मैं कर रही हूँ सरकार की तंज कस रही हूँ जीते वो ये कर रही हूँ भी लोगों को कुछ दे दो गरीबों को कुछ दे दो जाते जाते कित ना कित भला हो जूगा। घर घर नौकरी की गल करते हैं पर उन्होंने अपने लीडर अपने अपने लीडर से सवाल खड़े कर रहे हैं कि तुम अपने परिवार के नौकरियां दे रहे हो उन्होंने नौजवानों को नौकरी दे रहे। देखो जी घर घर नौकरी की गल की इन्होंने आपके बड़े बड़िया कर्जा मुक्ति ये लोगों को समझना चाहिए सी भी कांग्रेस सरकार घर घर आपदे कांग्रेसियों की दिसदे आ चाहे वह लॉकडाउन के राशन वंडना होवे कांग्रेस परिवारों को वंडिया चाहे वह किसी तरह का कर्जा मुक्त करना हो पठल बीबी जी ने वंडिया कर्जा मुक्त किया चाहे वह घर घर नौकरी की गल की होरस के आधार से 4 नौकरियां पहला देती पांचवीं हुण देती सारे कानून में छिके टंग के नौकरियां दे रहे हैं कितनी देर लोगों को खा लेंगे ये रब की रजा जरूर देखो। सो मेरे दो सवाल होर कि पार्टी के अपने ही उम्मीदवार अपने ही लीडर नाराज होकर दूजी पार्टी जा रहे हैं गल बदलू उधर जा रहे इलेक्शन जा रहे हैं बाकी पार्टियां के लीडर भी इधर उधर जा रहे हैं सो उन्होंने तुम किस तरह देखते हो कि इस तरह की राजनीति जी हो रही है जो मैं तो यह राजनीति बिल्कुल सही नहीं लगती क्योंकि जिथे तुम खड़े हो तुहाड़ा जे कोई अपने आप नाल ही कोई स्टैंड नहीं जिहड़ा एक दा नहीं होया दो दा कित्थों होजू। देखो जिहड़े लीडर साडी पार्टी दे नहीं है वो जा रहे हैं पीडीए च पहले ही जा चुके हैं वह ये तो स्पीकर साहब ने जानबूझ के अपनी कांग्रेस च नहीं ले कांग्रेस च कुछ चले गए या कुछ रह गए हैं स्पीकर खहरा साहब ने कांग्रेस जो शामिल की वो पंजे दे पंजे नाल ही सी उन्होंने पर उन्होंने जो एक लीडर अच्छे सवाल खड़े कर रहे हैं कि जिहड़े आम आदमी पार्टी वो दिल्ली तो चलती है इत्थों पंजाब चो नहीं चलता ते कांग्रेस कितों चलती है जिते जा रहे हैं वो उन्होंने मैं दस्यो भलथ तो चलती सी जिहड़ी खुदमुख्तियारी मंगते सी भलथ तो चलती सी हुण गल करना जिहड़े कहिंदे दिल्ली तो चलती है जो राहुल गांधी पंजाब च आ गए काले झंडे लैके खड़नगे जां राहुल गांधी ने इन्हां दिल्ली बुला लिया जाणगे हुण गल करन पर नहीं ये तां नहीं गल करनगे क्योंकि इन्हां नूं पता भी असं कहने कुछ होर करते कुछ होर। आम आदमी पार्टी ने पंजाब दे विच वलंटियर वड्डी तादाद च भर्ती किए उन्होंने अगे लिया सो अज वलंटियर नाराज हो रहे हैं सो उन्होंने तुम किस तरह देखते हो वो कह रहे हैं कि बाहरले उम्मीदवार दूजी पार्टी तो जो लीडर आ रहे हैं उन्होंने शामिल करके उम्मीदवार का चेहरा दे रहे हो उन्होंने हल्का इंचार्ज बना रहे हो उन्होंने किस तरह देखते हो। साढ़े भैन भरा साडिया खब्बिया सजिया बाहां उन्हों का गुस्सा जे साडे लई हैगा वह दर्द का कारण है क्योंकि मैं तो आप वलंटियर है कि मैं वलंटियर के नाल ही निकली हाँ पर गल ये है बई जे वो कोई सलाह देंदे सलाह भी मनांगे पर जिमें जिमें सानू पता लगे मैं तो घर जाके मना लिया जिहड़े नाराज हो रहे उन्होंने मना मनाया जाऊगा मैं तो घर ले मेरे मेरे ही भरा वा ना मैं तो घर जाऊंगी। जिहड़े एमएलए नाराज होए ने एमएलए जिहड़े नाराज होए जिहड़े पार्टी को छड्ड गए उन्हां दा कहना की है ठीक है जिहड़े नाराज आ उन्हां नूं मनावांगे। केजरीवाल पंजाब चोण कदों आ रहे ने 14 तरीक दा दौरा उन्हां दा कैंसल हो गया केजरीवाल जी बहुत जल्दी पंजाब च आणगे 20 तो पहला पहला कह रहे हैं पर अजे कोई उन्हां नूं डेट फिक्स नहीं। दूसरी सूची कदों जारी हो जाएगी दूसरी सूची भी जल्दी जारी हो जाएगी हुण तां टिकटां फाइनल करतियां असीं सारियां हलका इंचार्ज पहला ला चुके हैं कुछ हलका इंचार्ज नूं जल्दी अनाउंस करके थाप अजकल पंजाब चल रहा कि 50% महिलावां नूं जिहड़ियां टिकटां जिहड़ियां दित्तियां जां पार्टियां ने बोर्ड भी लगाए ने अपने तो तुसीं किस तरह समझदे हो कि आम आदमी पार्टी 50% देवेगी। देखो जी महिलावां नूं टिकटां मिलनियां चाहीदियां क्योंकि महिलावां दा कम होना अगे वधना बहुत जरूरी है समाज च चेतना आऊगी चेंज हो रही है पर जिहड़े कुछ इन्हां ने पंचायती ते एमसी इलैक्शन दे विच कांग्रेस सरकार ने जिहड़ी इन्हां दी पार्टी दीआं महिलावां सी उन्हां नूं रज के इज्जत दित्ती जिहड़ी आम आदमी पार्टियां ने सी जां अकाली पार्टी दीआं वी सी उन्हां दीआं गुत्ता पट्टियां जिहड़ियां महिलावां तुसीं 50% आरक्षण की गल करदे हो जिहड़ियां धीआं सड़कां ते बैठियां उह वी महिला ही आ जिहड़ी कुड़ी टैंकी ते चढ़ी बैठी उह वी महिला ही आ तुसीं जे महिला की गल करदे दोगली गल ना करो तुसीं जां तां महिला की इज्जत करो जां महिला दे नां ते वोट लै लो। सो इस सरबजीत कौर माणके गलबात की आ सो अज पहली सूची जी जारी की है जिसे 10 उम्मीदवार का ऐलान किया गया जिन्हों चों मैडम सरबजीत कौर माणके का जिहड़ा वा नाम जिहड़ा वा विच आया वा सो कहा कि आने वाले समय से पार्टी जिहड़ी आ सीएम चेहरा लैके जिहड़ा वा इलैक्शन लड़ेगी क्योंकि 2017 च वड्डी मार जिहड़ी आम आदमी पार्टी नूं झेलनी पई सी सीएम चेहरा नहीं अनाउंस किया गया सी इस बार सब तो पहला जिहड़ा वा सीएम चेहरा अनाउंस किया जाएगा तो पार्टी जिहड़ी आ पंजाब दे विचों जित जिहड़ी आ हासिल करेगी। कैमरामैन विजय चाल दे नाल नरेंद्र बहेंदू जगबन टीवी। देश दुनिया दी हर वड्डी खबर नाल जुड़े रहने लई साडे यूट्यूब चैनल नूं सब्सक्राइब करो नाल दी नाल हर नवी वीडियो दी नोटिफिकेशन लई बैल आइकन जरूर दबाओ। जेकर तुसी ये वीडियो फेसबुक ते देख रहे हो तो इसनूं लाइक जरूर करो और ज्यादा तो ज्यादा शेयर भी करो। धन्यवाद।